Hello student, today I am sending you some notes which are related from marketing subject, in which I am sending you the summary of some topics: consumer behavior, nature of consumer behavior, factors, determinant factors of the consumer behavior, उनका थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन है, डिफरेंट टाइप्स के जो टॉपिक्स हैं उनका। उसके बाद इसमें बाइंग प्रोसेस एंड मार्केटिंग सेगमेंट, उन सभी के नोट्स की जो है वो समरी है। इन नोट्स को डाउनलोड करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक है, उस लिंक को क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद आप इन नोट्स को वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद भी अगर ये नोट्स डाउनलोड नहीं होते हैं, देन हाउ टू डाउनलोड दीज नोट्स, एक दिया हुआ है वीडियो, आप उसको चेक कर लीजिए।